हे फ्रेंड्स, मैं सूरज कुमार स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल पेटीएम इन्फोटेक पर। तो ज़्यादा समय बर्बाद ना करते हुए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं एक ज़बरदस्त इंट्रो के साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, तो आ चुके हैं हम अपने मोबाइल स्क्रीन पर। तो आज आपको बताने वाले हैं एक बेहतरीन ऐप के बारे में जिसका पेमेंट प्रूफ भी आज मैं आपको दिखाने वाला हूं। ये तुरंत इंस्टेंट पेमेंट करता है, इसका प्रूफ मैं भी दिखाऊंगा और इसमें बहुत सारी अर्निंग है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये ऐप का नाम है फ्रेंड्स, देख लीजिए, ट्रेल, TRELL। बहुत पुराना ऐप है लेकिन इसमें पेमेंट मैंने देखा कि इंस्टेंट देता है। ये पहले नहीं देता था लेकिन अब स्टार्ट कर दिया इसने, इंस्टेंट पेमेंट देता है, इंस्टेंट में स्क्रैच कार्ड मिलते हैं। तो चलिए इस ऐप के बारे में बात करते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दे दिया है, तो उस पर जब आप क्लिक करो डायरेक्ट प्ले स्टोर में खुलेगा यहाँ पर ट्रेल शॉर्ट ब्लॉग। तो इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। जब आप इंस्टॉल कर लोगे तब बताता हूँ क्या करना है। जब आपका इंस्टॉल हो जाएगा तो सिंपली आपको होम पर चले जाना है और क्रोम मेरे जो लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में उसे कॉपी कर लेना है। कॉपी नहीं कर सकते हो तो व्हाट्सएप मुझे कर दिए, मैं लिंक को भेज दूंगा। या तो आप लिंक पर क्लिक कीजिए और क्रोम ब्राउजर में ओपन हो जाइए। क्रोम ब्राउजर जैसे कि लिंक पर अगली बार क्लिक करोगे तो डायरेक्ट आपका ट्रेल ऐप खुल जाएगा। तो यहाँ पर जैसे कि मैं लिंक पर क्लिक करता हूँ और ये इसे मैं सर्च मारता हूँ तो ये डायरेक्ट मेरा ट्रेल ऐप खुलेगा जो मेरे फ़ोन में अगर डाउनलोड है और नहीं डाउनलोड है प्ले स्टोर खुलेगा। तो फिर आपको ज्वाइन नाउ पर क्लिक करना है। जैसे लिंक पर आएगा तो ज्वाइन नाउ पर जब क्लिक करते तो देखिए ट्रेल ऐप खुल चुका है। इस प्रकार यहाँ पर आपको देखिए 3 ऑप्शन मिल जाते हैं लॉगिन के, और इसी के बेनिफिट में आज आपको बताने वाला हूँ कि आप सेल्फ अर्निंग कर सकते हो। नो इन्वाइट, नो टास्क, नो क्लिक, कुछ नहीं करना है। 3 स्टेप्स मिलते हैं आपको लॉगिन करने के। तो मैं सिंपली अभी गूगल से लॉगिन कर लेता हूँ। गूगल पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखिए मेरा ईमेल अभी ओपन होगा, जितना जीमेल है मेरे अकाउंट में। तो मैं अपना सिंपली कोई जीमेल से अभी लॉगिन कर लेता हूँ। ये मैंने लॉगिन कर लिया। यहाँ पर जब लॉगिन मेरा हो रहा है तो ये थोड़ा देर वेट करता है, सक्सेस होने दीजिए। ये मेरा लॉगिन हो चुका है। तो यहाँ पर देखिए इस प्रकार का ऑप्शन ओपन होता है। यहाँ सभी लोग अपना ब्लॉग डालते हैं। तो अभी थोड़ा देर में लैंग्वेज सेलेक्ट करना आएगा, तो आपको लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है। आपको जो लैंग्वेज पसंद है उसे सेलेक्ट कर लेना है। फिर यहाँ देखिए इसी लैंग्वेज में यहाँ पर आ जाएगा और आपको जीमेल आएगा वेरीफाई योर ईमेल। तो आपको सिंपली वेरीफाई भी कर लेना है जीमेल पर जाके। आपको नीचे जो ऑप्शन दिख रहा है ओपन होने दीजिए। यहाँ जो वेरीफाई ईमेल का ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है और सिंपली वेरीफाई कर लेना है अपने ईमेल को। तो आपका अकाउंट कभी ब्लॉक होने के चांस नहीं रहेगा और आराम से आप इसमें अर्निंग कर सकोगे पूरी सुविधा के साथ। इंस्टेंट पेमेंट मिलेगा। ये होने दीजिए वेरीफाई, थोड़ा वेट कर लेते हैं, इसी तरह खुलेगा। ये देखिए मेरा ईमेल वेरीफाई हो चुका है और ये मुझे रिडायरेक्ट कर देगा कि यही ट्रेल के वेबसाइट पर। तो थोड़ा होने दीजिए रिडायरेक्ट। या तो रिडायरेक्ट लिंक पर क्लिक करते हैं तो यहाँ देखिए ऑटोमेटिक ये होगा रिडायरेक्ट यहाँ पर 5 सेकंड के अंदर। तो ये देखिए होने लगा है। तो ट्रेल ऐप पर यहाँ पर आपको अब बेनिफिट्स बताता हूँ कि इसके बेनिफिट्स क्या है, इसमें आपको अर्न कैसे करना है, अनलिमिटेड अर्निंग कैसे करनी है। तो सिंपली मैं भी इसे हटा देता हूँ और चले जाता हूँ अपने ऐप पर। तो यहाँ जो अपने ऐप को ओपन कर लेता हूँ पहले और यहाँ पर आपको बताता हूँ क्या क्या करना है। तो यहाँ सबसे पहले देखिए ऑप्शन यहाँ पर आपको ब्लॉग्स डालने हैं। तो आपको बोल रहा है कि टैप टू क्रिएट योर फर्स्ट ब्लॉग। यहाँ पर जब आप फर्स्ट ब्लॉग डालोगे तो आपको 25 कॉइन्स दिए जाएंगे। ये क्या आ रहा है होम पे से, ये परमिशन मांग रहा था तो वो अभी मैंने डिलीट कर दिया है। यहाँ पर अगर आप पहला ब्लॉग क्रिएट करते तो आपको 25 कॉइन्स मिलेगा और मैं कॉइन्स के बेनिफिट बताऊँगा। तो मैं भी सिंपली ब्लॉग क्रिएट नहीं करता हूँ, आप कर लीजिएगा। और फिर आपको यहाँ देखिए ऊपर ऑप्शन दिख रहा है कॉइन्स का। तो इस पर जब आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर कॉइन दिखाया जाएगा कि आपके वैलेट में कितने कॉइन्स है। आप जब ब्लॉग बनाओगे तो आपको 25 कॉइन्स मिल जाएगा और साइनअप करोगे तो आपको 10 कॉइन्स मिल जाएंगे। मेरे लिंक से ही साइनअप करने, तो अगर नहीं साइनअप करोगे मेरे लिंक से तो कुछ भी कॉइन्स नहीं मिलेंगे और इन्वाइट के भी बोनस नहीं मिलेंगे आपको कुछ। तो आपको सिंपली क्रिएट ब्लॉग कर लेना है और 25 कॉइन्स ले लेना है। और फिर 10 कॉइन्स यहाँ पर मिलेगा आपको। यहाँ जो क्लेम का ऑप्शन इस पर आपको क्लिक करना है, 10 कॉइन्स आपको मिल जाएंगे। यहाँ देखिए 10 कॉइन्स यहाँ पर बैक करता हूँ और फिर से कॉइन्स पर जाता हूँ। तो अभी मेरा कॉइन्स नहीं हुआ है, स्टार्ट अगेन करना है। तो ये मेरा कॉइन्स देखिए यहाँ पर 20 हो चुका है, 10 कॉइन्स मिल गया है। अब आपको इसमें अर्न कैसे करना है, यही तो मेन सोच है इसका अर्न करने का। 50 कॉइन्स पर इन्वाइट का 50 कॉइन्स, और इसी को आपको हैक करना है। अब हैक करके मैं रेफरल करूँगा, मतलब कि मुझे ज़्यादा फ्रेंड को जुड़वाने की ज़रूरत नहीं, इसमें हैक करना है। आपको हैकिंग ट्रिक अप्लाई करना है। तो आपको हैकिंग ट्रिक अप्लाई कैसे करना है, यहाँ देखिए पर इन्वाइट का 50 कॉइन्स दे रहा है। तो आपको जल्दी से इसे पूरा कैसे करना है, मतलब आप 20 इन्वाइट करोगे तो 1000 कॉइन्स होगा और 1000 कॉइन्स होगा। तो यहाँ देखिए लिख रहा है कि 980 कॉइन्स अवे फ्रॉम 100 पेटीएम कैश। मतलब 1000 कॉइन्स करोगे तो आपको 100 रुपये पेटीएम कैश दिए जाएंगे। तो आपको सिंपली इसमें इन्वाइट कैसे करना है, तो आपको चले जाना है सिंपली अपने जीमेल पर। जब आप जीमेल पर अपने जाते तो मैं अभी ओपन कर लेता हूँ इसे। और यहाँ ऊपर जो प्रोफाइल का ऑप्शन है, यहाँ ऊपर प्रोफाइल का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है।
यहाँ जब क्लिक करते हो तो यहाँ ऐड अनदर अकाउंट का ऑप्शन है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ जब क्लिक करते हो तो आपको ईमेल सिंपली बना लेना है, कोई सा फेक ईमेल बना लेना है। मैंने अपने अकाउंट में बहुत सारे ईमेल बना लिए, तो मुझे मोबाइल नंबर की ज़रूरत पड़ेगी ईमेल बनाने के लिए। आपने नहीं बनाया है तो आपको नहीं पड़ेगा। तो जल्दी से मैं अभी अपना ईमेल बना लेता हूँ। थोड़ा वेट कीजिए ओपन होने तक। ईमेल तो बनाना जानते ही होंगे, और नहीं जानते हैं तो चलिए मैं दिखा भी देता हूँ। थोड़ा वेट कीजिए ओपन होने तक। तो यहाँ देखिए इस पर आता है। तो आप अगर आपका पहले पुराना कोई ईमेल होगा, आपने लॉग आउट कर दिया, तो यहाँ पर आप लॉगिन कर लीजिए। नहीं तो आपको नया बनाना है तो यहाँ क्रिएट अकाउंट पर क्लिक कीजिए। क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करते हैं, जो नेम इंटर करना है, कुछ भी नेम इंटर कर दिए, वैसे कुछ नहीं है। मतलब मैं इंग्लिश में इंटर कर देता हूँ, हिंदी में ही हो गया है। ये मैंने इंग्लिश में आप कुछ भी आपको इंटर कर देना है, इससे आपको कुछ मतलब नहीं है, नेक्स्ट कर देना है। यहाँ जब नेक्स्ट करते हो तो फिर से यहाँ पर आपका ओपन होगा। अगर देखिए मैंने बहुत बार बना लिया अपने मोबाइल में, तो आपको मोबाइल नंबर मांगा जा रहा है, तो मोबाइल नंबर मैं सिंपली अभी इंटर कर लेता हूँ और वेरीफाई कर लेता हूँ। थोड़ा वेट करते हैं OTP आने तक। तो मेरा OTP आ चुका है, मैं नेक्स्ट पर क्लिक करता हूँ। तो ये मेरा OTP अभी ले रहा है वेरीफाई। ये गलत बता रहा है, थोड़ा वेट कर लें। हाँ थोड़ा गलत है, तो इसे मैं क्लिक कर लेता हूँ और ये वेरीफाई कर लेता हूँ। तो यहाँ ये वेरीफाई हो रहा है, थोड़ा वेट कीजिए। वेरीफाई होने के बाद यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने कहेगा, तो मैं अभी सेलेक्ट कर लेता हूँ। जब सेलेक्ट कर लेते हो तो यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर जब क्लिक करते हैं तो यहाँ कोई भी ईमेल आपको सेलेक्ट करना है, सिंपली कोई भी वैसा रैंडम ईमेल, और नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर जब क्लिक करोगे आपको अपना पासवर्ड क्रिएट कर लेना, तो मैं भी पासवर्ड क्रिएट कर लेता हूँ। तो मैंने अपना पासवर्ड क्रिएट कर लिया। उसके बाद आपको सिंपली ये साइन इन पर क्लिक करना है, और फिर आगे बढ़ने पर यहाँ नीचे स्लाइड करना है और आगे एग्री पर क्लिक करना है आपको। जब यहाँ क्लिक कर लेते हो तो फिर से ऑप्शन ओपन होगा, होने दीजिए। मेरा नेटवर्क थोड़ा स्लो है इसलिए अपने। अब आपको यहाँ ईमेल बन चुका है, यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जब आप नेक्स्ट पर क्लिक करोगे तो आपका ईमेल जो है सो ऐड हो जाएगा आपके मोबाइल में, एक जीमेल ऐड हो जाएगा। तो ये ऐड होने दीजिए। यहाँ ये ऐड हो चुका है। अब थोड़ा देर में यहाँ पर शो ऑफ हो जाएगा। अब यहाँ पर नीचे जो यहाँ पर देखिए ये आ चुका है यहाँ पर। तो आप सिंपली आपको यहाँ पर हटा देना है, और इस ट्रेल ऐप का जो है सो सिंपली इन्वाइट एंड वाला जो है यहाँ पर इन्वाइट फ्रेंड्स पर आपको क्लिक करना है, और लिंक को जो है सो किसी फ्रेंड के पास शेयर करके रख लेना है। तो मैं भी जैसे कि किसी फ्रेंड के पास शेयर कर लेता हूँ। तो मैंने किसी फ्रेंड के साथ शेयर कर लिया है। अब जो है आपको याद रखना है कि इसमें मैंने शेयर किया, इस लिंक को आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी कर लिया मैंने। फिर आपको यहाँ पर अब ये जो ट्रेल ऐप है, ट्रेल ऐप, इसका जो है सो क्लियर डाटा कर देना है आपको। तो यहाँ पर सेटिंग में चला जाता हूँ और चला जाता हूँ यहाँ पर क्लियर डाटा पर। मैं इसका क्लियर डाटा कर लेता हूँ। अब आपको लिंक को जो आपने कॉपी किया था, आप क्रोम ब्राउज़र को आपको ओपन करना है और यहाँ पर सर्च मार देना है आपका लिंक को पेस्ट करके। यहाँ पर मैंने पेस्ट कर दिया और सर्च मार देना है जो आपने कॉपी किया था। तो ये होने दीजिए अपना ओपन। देखिए इस प्रकार का ओपन होता है। यहाँ से भी आपको ज्वाइन नाउ पर क्लिक करना है, ज्वाइन नया हुआ है इस पर आपको क्लिक करना है। तो मैंने क्लिक किया, फिर ये ओपन होने दीजिए। ये मेरा ओपन हो रहा है। देखिए अब इस प्रकार का ओपन हुआ। यहाँ पर देखिए 3 ऑप्शन है, आप इसका बेनिफिट बताता हूँ। पहला बात, आप फ़ोन नंबर से मतलब 20 फ़ोन नंबर जुड़ा दीजिए, आपका हो जाएगा। नहीं तो गूगल अकाउंट्स बनाते रहिए, 20 गूगल अकाउंट। अगर आप गूगल अकाउंट्स 5-10 है तो 5-10 से कर दीजिए, फ़ोन नंबर से कर दीजिए। फिर फेसबुक अकाउंट, आप जितना गूगल अकाउंट बनाए, मान लीजिए 10 गूगल अकाउंट बनाए, 10 का 10 फेसबुक बना लीजिए, या तो 10 मोबाइल नंबर से लॉगिन कर लीजिए। लेकिन 20 कीजिए। 20 करने के बाद आपको 1000 कॉइन्स मिलेंगे। आप 500 कॉइन्स में भी रिडीम ले सकते हो, लेकिन 500 कॉइन्स में ज़्यादा बेनिफिट नहीं है। तो मैं सिंपली से गूगल पर क्लिक करता हूँ, क्योंकि मैंने भी ईमेल बनाया था। तो ईमेल पर गूगल पर मैंने जब क्लिक किया तो यहाँ पर ये उस प्रकार का ओपन होता है। तो ओपन होने दीजिए। यहाँ पर जो मैंने अभी नया ईमेल बनाया था, इस पर आपको क्लिक करना है। अगर आप इन सब से लॉगिन नहीं किए हो तो आपको इन सब से भी लॉगिन कर लेना है। तो मैंने इन सब से लॉगिन कर लिया है। मैं इस पर सिंपली भी क्लिक करता हूँ और ये लॉगिन होने देता हूँ। ये मेरा भी मैंने नया बनाया है, इसलिए मेरा फिर से चेकिंग इन्फॉर्मेशन ले रहा है। तो मैं भी सिंपली इसे जो मांग रहा है मुझे फिलअप कर देना है। फिलअप करके बता, ये देखिए मेरा इस प्रकार का हुआ। जब मैंने लॉगिन कर लिया, आपको अलाउ पर क्लिक कर लेना है। ये इसका आपको लॉगिन लेगा ट्रेल ऐप में। ये लॉगिन लेने दीजिए, तो तक मैं वेट कर लेता हूँ। तो ये लॉगिन देखिए हो चुका है। यहाँ पर थोड़ा वेट कर लेता हूँ, नेट थोड़ा स्लो है तो क्या करूँ। तो यहाँ पर देखिए ये लॉगिन हो चुका है। तो यहाँ ओपन होने दीजिए। अब यहाँ आपको कुछ नहीं करना है, आपका एक इन्वाइट हो चुका है और आपके उस अकाउंट में 50 कॉइन्स ऐड कर दिए होंगे। तो मैं भी सिंपली इसको लॉग आउट कर लेता हूँ। यहाँ पर फिर से आपको लॉग आउट कर लेना है। इसलिए आपके पास अगर 2 मोबाइल है तो आप एक मोबाइल में अपने ओरिजिनल अकाउंट को लॉगिन करके रखिए, और दूसरे मोबाइल में आप जितना करना है आपको इन्वाइट उतना कर लीजिए। मैं भी लॉग आउट कर लेता हूँ और फिर ट्रेल ऐप को ओपन करता हूँ। यहाँ ओपन करके मैं अपना पुराना वाला अकाउंट जो अभी मैंने वेरीफाई किया था उसे मैं यहाँ पर कर लेता हूँ लॉगिन उसको। तो मैं इसे लॉगिन कर लेता हूँ। तो लॉगिन हो रहा है, थोड़ा वेट कीजिए। ये देखिए लॉगिन हो चुका है। अब यहाँ आपको सिंपली कॉइन्स पर चले जाना है और देखना है मेरा कॉइन्स बढ़ा है कि नहीं। उस समय मेरा कॉइन्स 10 कॉइन्स था, अभी 60 होने चाहिए। तो मैं देखिए चेक कर लेता हूँ। तो ये ओपन होने दीजिए।
यहाँ देखिए मेरा कॉइन्स अभी आने वाला है, थोड़ा सा ऑफ होने से देखिए 70 कॉइन्स हो चुके हैं, मतलब 20 कॉइन्स थे मेरे जो मैंने क्लेम किया था और 50 कॉइन्स मुझे इनवाइट के मिल चुके हैं। तो आप इस प्रकार अनलिमिटेड ईमेल्स बना सकते हो। आपको लेकिन क्लियर डाटा हर बार कर लेना है और फिर आपके लिंक पर क्लिक करके क्रोम ब्राउजर में जाना है, लिंक पर कॉपी करके पेस्ट करना है और उस पर ज्वाइन नाउ पर क्लिक करके ट्रेल ऐप खोलना है, नहीं तो आपको इन्वाइट सक्सेसफुल नहीं होगा। कुछ बार तो नहीं होता ही नहीं, अगर आप कुछ गड़बड़ी करते हो तो इस प्रकार आपको करते जाना है। आपके पास अगर मोबाइल नंबर या लिमिट है तो आप मोबाइल नंबर से भी लॉगिन कर सकते हो। अब आपको बताता हूँ कि इसमें रिडीम कैसे करना है। तो मैं अभी सिंपली कॉइन्स बढ़ा लेता हूँ अपना, तो सिंपली बढ़ा लेता हूँ मैं। तो फ्रेंड्स देखिए मैंने अपना कॉइन्स बढ़ा लिए 1695 कर लिए हैं। यहाँ पर देखिए मैंने अभी तक 33 इन्वाइट कर लिया है, 33 के 50 कॉइन्स मुझे दे दिए गए और इतने हो गए हैं। अब आपको इसमें रिडीम क्या करना है, क्या करना है, इंस्टेंट पेमेंट में आपको दिखाता हूँ। अभी यहाँ से आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। मैंने अभी कर लिया 1000 कॉइन्स, तो यहाँ पर जब क्लिक करता हूँ या तो आपको यहाँ रिडीम कॉइन्स का ऑप्शन है ऊपर, इस पर आपको क्लिक करना है। रिडीम कॉइन्स पर जब क्लिक करता हूँ तो यहाँ देखिए इस तरह का ऑप्शन ओपन होता है। तो यहाँ आपको अगर 10,000 कॉइन्स हो जाते हैं तो यहाँ पर ब्लूटूथ बोर्ड स्पीकर खरीद सकते हो या तो कुछ है। अगर आपको पेटीएम में लेना आती है, देखिए पेटीएम कैश यहाँ पर 500 कॉइन्स में 5 से 20 रुपये का पेटीएम कैश आपको मिलेगा। तो इसमें ज़्यादा बेनिफिट नहीं, इसलिए इसे ट्राई मत करें। आपको सिंपली 1000 ट्राई करना है या तो 5000 ट्राई करना है। मैं भी 1000 आपको लाइव पेमेंट प्रूफ करके दिखाता हूँ कि 1000 वाले में आपको देखिए 20 रुपये से 2000 रुपये तक कुछ भी मिल सकता है। तो मेरा लक अच्छा रहा तो मुझे ज़्यादा मिलेंगे, लक नहीं अच्छा रहा तो कम भी मिल सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं, इसे आजमा करता हूँ। सिंपली आप मैं अभी यहाँ पर क्लेम पेटीएम है, इस पर आप क्लिक करना है। यहाँ जब क्लिक करते हैं तो यहाँ पर नेम मांगता है, तो यहाँ पर अपना मैं सिंपली भी नेम इंटर कर लेता हूँ। यहाँ देखिए मैंने अपना सिंपली डिटेल फिलअप कर लिया। आपको यहाँ पर सेंड का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। सेंड पर जब आप क्लिक करते हो पहले अपना पेटीएम नंबर चेक कर लें कि आपने सही डाला है, तो मैं चेक कर लिया। अब आपको सेंड पर क्लिक करना है। सेंड पर जब क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए ओपन होने दीजिए। यहाँ अभी लोडिंग ले रहा है, सर्वर कनेक्टिंग कर रहा है। ये देखिए हो चुका है मेरा, अब 695 कॉइन्स बच चुके हैं मेरे। और यहाँ जब मैंने एक रिवार्ड क्लेम कर लिया, यहाँ देखिए 1000 हट चुका है यहाँ से, और यहाँ क्लेम रिवार्ड्स में मेरा एक आ चुका होगा। तो यहाँ क्लेम रिवार्ड से अब यहाँ पर देखिए 1000 का मैंने क्लेम कर लिया है। अब मैं थोड़ी देर में ईमेल भी आ जाएगा या तो मेरा आ चुका होगा, पेटीएम में अभी तक नहीं आया है, थोड़ा वेट कर लेता हूँ आने तक। तो फ्रेंड्स ये देखिए मेरा कैशबैक रिसीव हो चुका है। मेरा नोटिफिकेशन नहीं आया, पता नहीं क्या प्रॉब्लम हो गया, लेकिन यहाँ मेरा कैशबैक रिसीव हो चुका है। देखिए कैशबैक रिसीव फ्रॉम ग्रेटिफिकेशन, यहाँ पर जब हम क्लिक करते हैं तो यहाँ देखिए ट्रेल का ऑप्शन है। ट्रेल है मतलब ट्रेल के ही एक कंपनी से आया कैशबैक, ये तुरंत कैशबैक कर देता है। तो यहाँ कैशबैक मुझे आ चुका है। मेरा लक अच्छा नहीं था इसलिए 46 आया, नहीं तो ज़्यादा आता। तो मैं अगले पेमेंट प्रूफ जब पेमेंट करूँगा तब भी आपको स्क्रीनशॉट दिखा दूँगा कि मैंने कितने अर्न किए। अगर इसमें अच्छा कैशबैक मिलता है तो मैं फिर से एक वीडियो बनाऊँगा और अच्छे से इसमें समझा दूँगा। इसमें अनलिमिटेड रेफर है, इसमें मतलब कि अभी चल रहा है अनलिमिटेड रेफर है। आप जल्दी से कीजिए अनलिमिटेड और जल्दी से पैसे इसमें बेनिफिट उठाइए। तो आज का वीडियो इतना तक। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर करें, और नए हो चैनल पर तो सब्सक्राइब करना ही है। तो चलिए वीडियो को ख़त्म करते हैं फ्रेंड्स। तो आज की गिवा का पहला विनर है भावेश पाटिल, जिसने कमेंट किया था ब्रो ग्रेट ब्रो योर वीडियो टू नास, और आप आगे पढ़ लीजिएगा। फिर सेकंड विनर है वास्ट्यू, जिसने कमेंट किया था मस्त वीडियो। थर्ड विनर है शिबू कुमार, जिसने कमेंट किया था मस्त। फोर्थ विनर है नमन कुमार, जिसने कमेंट किया था मस्त हूँ। तो इन सबको मैंने पेटीएम में पेमेंट कर दिया है, तो आप चेक कर सकते हो कि मैंने इसमें पेटीएम में पेमेंट कर दिया है इन चारों को। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो में।